अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको अपने ज़ुबान में रखिए। ठीक है, मैं भी सब ठीक ठाक हूँ। अच्छा, मैं आपको अपना नया किस्सा सुनाने जा रहा हूँ। एक बार ना मैंने यहाँ पे काम करता था। एक कंपनी है, मैं कंपनी का नाम डिस्क्लोज नहीं करूँगा। वो वेंडर साइड कंपनी है, मतलब उधर से मुझे फील्ड में जाना पड़ता था, बैंक वगैरह देखने पड़ते थे। बैंक वगैरह की कंप्लेंट्स वगैरह करता था मैं, कंप्यूटर्स वगैरह की। तो वहाँ पे ना एक लड़का होता था, अल्लाह माफ़ करे, मैं हाइट की बात नहीं कर रहा, वैसे हाइट उसकी थोड़ी छोटी आई थी, मतलब बाइक से उसके नीचे पाँव नहीं लगते थे। तो ना वो ना प्रिंटर्स का एक्सपर्ट आया था। तो उसने बताया करना, उसने जी पीछे किसी को भी ले जाना करना। लाइक मैं बाइक चलाता था तो मुझे इतना काम शाम का तो पता नहीं था, तो मैं ना उसका एक एज ए ड्राइवर बन के चले जाना करना। तो मैं भाई उसको ड्राइवर बन के जाता था, मैं बाइक चलाता रहता था। हल्का सा कोई कट मार जाए, कुछ हो जाए, उसने मेरे दुआ ले, वो सीनियर था काफ़ी ज़्यादा। वो भाई मुझे पड़ जाता, तुम्हें बाइक नहीं चलानी आती, ये है वो है। उसने भाई मुझे बड़ा परेशान करना। मैं अब कहता था यार मैं क्या करूं। एक दो बार तो उसने मुझे इतना जलील किया कि मैं रोड के ऊपर ना बाइक खड़ी खड़ी की। मैं क्या यार मैं जा रहा हूँ भाई, तू संभाल, जिसको मर्जी बता, जा जा जो मर्जी कर ले, मैंने जो भी नहीं करनी। मैंने भाई उसको ऐसे ही कह दिया। अब भाई वो क्या करे, हम तकरीबन एयरपोर्ट के पास है, तकरीबन अपने ऑफिस से 25 किलोमीटर दूर। अब इतनी दूर वो किसको बुलाता, अभी टेंशन में था। फिर उसने मुझे ना प्यार से टैकल किया कि आज यार मुझे बात सुनो, ये अब क्योंकि उसके अपने तो पाँव लगते नहीं थे भाई, अल्लाह माफ़ करे, उसके अपने पाँव नहीं लगते थे। तो इस वजह से ना अब वो ना उसको बाइक चलानी आती थी। तो अब जी उसने बड़ा तो मुझे टैकल टुकल करके ना ले गया। थोड़ी देर बाद फिर बाबा जी थोड़ा सा गुजरा, उसने फिर मुझे हंसी जलील करना शुरू कर दिया। मैं कहा यार ये क्या, मैं क्या करूं। फिर एक बार हुआ कि मेरी दिमाग की बत्ती जली। मैंने पता क्या किया, उन्होंने ना बाबा जी जुम्मा पढ़ने के लिए ना उन्होंने सब ने ना अपने अपने ना कपड़े अपनी सॉरी जुराबें उतारी हैं, जुराबें ना उतार दी उन्होंने, अपनी अपनी ना शूज़ वगैरह उतार के जुम्मा पढ़ने चले गए, वापस आए। तो उसने ना कंप्लेन पे जानता, लाजिम बात है, जो टेक्निकल बंदे होते हैं उनके पास अपने बैग होते हैं जिनमें टूल्स वगैरह होते हैं। अब उस ऑफिस में 2-3 सीनियर आए थे, काफ़ी देर से काम करते थे। मैंने क्या किया, उस छोटे की ना जुराब निकाल के ना और बड़े वाले की ना बैग में डाल दी। दोनों सीनियर थे, दोनों 8-8 साल से। और भाई उसने वक्त डाल दिया, मैं अंदर से डर भी मैं अंदर से डर भी गया। मैंने कहा यार ये तो काम खराब हो गया। वो ऊंची ऊंची बोले मेरी जुराबें किसके पास हैं, ये है वो है। उसने जाके मैनेजर को बुला लिया, मैनेजर आया, मैनेजर कहता है अम्माद तुम्हारे पास हैं जुराबें। मैं कहा नहीं सर, मैं ऐसा काम क्यों करूँगा, मैं बड़ा वसूख बन गया, मैं ऐसा काम क्यों करूँगा। और वो भी आगे से कहते हैं, अल्लाह उनको जनता में जगह था, अपना फोत हो गए हैं, वो भी आगे से कहते हैं हाँ भाई यार ये नया नया लड़का, ये क्यों ऐसी हरकत करेगा, ये कभी भी नहीं करेगा। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है। बाबू जी ढूंढते रहे, अब दूसरे के बैग से निकल आई जरा, वो अपने टूल्स वगैरह चेक कर रहा था, उसके बैग से वो भी बोलना शुरू हो गया, कहना ये किसने बगैरती की है, ये है वो है, ये किसने काम किया है, ये मेरी रोज़ी वाले बैग है, इसमें तुमने जुराबें डाल दिया। वो भाई आपस में लड़ना शुरू हो गए। मैं परेशान, मैं कि यार तो कान ज़्यादा ख़राब हो गया, लेकिन वो ठंड उड़ा हुआ। अब उस बंदे को बाद मैंने ना ये वाली तकरीबन 4 साल के 5 साल बाद जाके ना मैं जब बैंक में जॉब करना शुरू हो गया, वहाँ पे वो एज ए वेंडर आता होता था, तो तब जाके मैंने उसको बताई कि जब मेरा कुछ नहीं कर सकता था। यार ये वाला जब भी किस्सा मैं किसी को सुनाता हूँ तो मुझे इतना मज़ा आता है ना, इतना मज़ा आता है ना। होपफुली आपको भी मज़ा आया होगा, आप इंजॉय करोगे। ओके, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।